अगर तुम उंगलियां फोड़ते हो तो बहुत ही बड़ी गलती कर रहे हो। क्या उंगलियां फोड़ने से आर्थराइटिस हो सकता है? आइए इस वीडियो में जानते हैं। देखिए, जब भी अपन उंगलियां फोड़ते हैं तो साउंड क्यों आती है? देखिए, क्या रहता है कि अपनी जो भी उंगलियों के जॉइंट्स रहते हैं उनके बीच में एक लिक्विड रहता है जिसको साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या है, गैस बबल्स आ जाते हैं। तो जब भी अपन उंगलियां तोड़ते हैं तो वो गैस बबल्स उस फ्लूइड से निकल जाते हैं और हमें वो साउंड आती है। अब बहुत सारे लोग ऐसी अफवाहें उड़ाते हैं कि उंगलियां फोड़ने से तुम्हें आर्थराइटिस हो सकता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ अफवाहें हैं। ऐसा कुछ नहीं होता। तुम उंगलियां तब तक फोड़ सकते हो जब तक तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही वो चीज करने में, ठीक है। तो यही चीज थी। शेयर करो उन लोगों के साथ जो ऐसी अफवाहें फैलाते हैं। बाकी उंगलियां फोड़ते रहो। फॉलो फॉर मोर।